हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर मिट। चलिए शुरू करते हैं ज्ञान की बात। कॉम्बिनेशन सिट्राजिन यूज्ड फॉर, ये वेरियस एलर्जिक कंडीशन को ट्रीट करने के लिए यूज़ किया जाता है, जैसे रनिंग नोज, स्नीजिंग, वाटरी आइज, इचिंग, स्किन रिएक्शन टू बाइट्स एंड स्टिंगिंग, कंजंक्टिवाइटिस। प्रोडक्ट इंफॉर्मेशन। सिट्राजिन टैबलेट एक ग्रुप ऑफ मेडिसिन को बिलोंग करती है जिसे एंटीहिस्टामिन्स कहते हैं। ये हमारे बॉडी में केमिकल मैसेंजर हिस्टामिन के इफेक्ट को ब्लॉक करके एलर्जी के सिम्टम्स जैसे इचिंग, स्वेलिंग और रैशेस को ट्रीट करती है। ये वाटरी आइज, ब्लॉक्ड नोज, रनिंग नोज, स्नीजिंग और इचिंग से रिलीफ करती है। ये वेरियस एलर्जिक कंडीशंस को ट्रीट करने में यूज़ की जाती है, जैसे फीवर, कंजंक्टिवाइटिस, सम स्किन रिएक्शंस और रिएक्शंस टू बाइट, स्टिंगिंग। ये इंसेक्ट बाइट्स के बाद होने वाले एलर्जी और सिम्टम्स ऑफ हाइव्स और सिम्टम्स ऑफ एक्जिमा सच एज रैशेस, स्वेलिंग, इचिंग एंड इरिटेशन से भी राहत देती है। ये स्किन के अपीयरेंस को भी इम्प्रूव करती है। साइड इफ़ेक्ट्स: स्लीपिंग और ड्रॉजीनेस, सोर थ्रोट, फटीग्यू, टायर्डनेस, वॉमिटिंग, ड्राइनेस इन माउथ, हेडेक, कॉन्स्टिपेशन, इन्फ्लेमेशन ऑफ नासल ट्रैक्ट। ज़्यादातर साइड इफ़ेक्ट्स के लिए डॉक्टर के पास जाना ज़रूरी नहीं होता। जैसे ही आपकी बॉडी एडजस्ट करने लगती है वैसे ही वो कम होने लगते हैं। अगर ना हो तो डॉक्टर को कंसल्ट करें। सेफ्टी एडवाइस एंड वार्निंग्स: ये मेडिसिन ज़्यादा ड्राउजीनेस और टायर्डनेस भी कॉज कर सकती है, इसीलिए प्रिकॉशन की तरह दवाई लेने के बाद ऐसे कोई भी एक्टिविटी ना करें कंप्लीट कंसंट्रेशन ज़रूरत हो, सच एज ड्राइविंग, हैंडलिंग हेवी टूल्स और मशीनरीज। इस टैबलेट को लेने से पहले अगर आपको कोई लीवर या किडनी प्रॉब्लम है तो आपके डॉक्टर को ज़रूर इन्फॉर्म करें। अगर आपको एपिलेप्सी या डिफ़िकल्टी इन पासिंग यूरिन है तो आपके डॉक्टर को ज़रूर इन्फॉर्म करें। ये सीवियर किडनी इम्पेयरमेंट वाले पेशेंट के लिए रिकमेंडेड नहीं है। ये प्रेगनेंसी और ब्रेस्ट फीडिंग वुमेन में सिर्फ तभी दें जब आपके डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब या फिर नेसेसरी समझा हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो। ऐसी यूज़फुल वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और किसी भी दवा के बारे में जानना हो तो नाम कमेंट करें, हम उस पर वीडियो बनाएंगे। नो योर मेडिसिन बिफोर यू टेक। बाय।